कराची में आज दोपहर के बाद आंधी और गरज चमक के साथ हल्की से मुतअद्दिल बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक हवा का कम दबाव भारतीय गुजरात पर मौजूद है और सिस्टम को बहिरा अरब से नमी की सूरत में तकवीत मिल रही है। महकमा मौसमियात का बताना है कि सिस्टम मजीद शिदत इख्तियार करके डिप्रेशन में तब्दील हो सकता है, जबकि सिस्टम कल तक शमाली बहिरा अरब में दाखिल हो सकता है। महकमा मौसमियात का कहना है कि सिस्टम की बहिरा अरब में आने के बाद समंदर में तूफ़ानी हो सकती है, जिसके बायस ठट्ठा, बदीन, सजावल, थरपारकर, मठी और उमरकोट में इस सिस्टम के ज़ेर असर आज और कल बारिश का इम्कान है। इसके अलावा कराची में आज दोपहर के बाद आंधी और गरज चमक के साथ हल्की से मुतअद्दिल बारिश का इम्कान। शहर में 30 से 40 किलोमीटर फ़ी घंटा या इससे ज़ायद रफ्तार से तेज़ हवाएं चलने का इम्कान है।